और मैं दुनिया के कुछ सबसे खतरनाक इलाकों में जाऊंगा और सबसे मुश्किल चुनौतियों का सामना करूंगा। इन जगहों पर सही सर्वाइवल स्किल्स जाने बिना एक दिन भी जिंदा रहना मुश्किल है। अभी मैं सेंट्रल अमेरिका के पनामा इलाके में हूँ और दुनिया के सबसे बेरहम रेन फॉरेस्ट का मुकाबला कर रहा हूँ। ये इतना बड़ा है कि ये पूरी तरह से देखा नहीं गया है। मेरी जान निकल गई। आपको जिंदा रहने के लिए सब करना पड़ेगा।